दोस्तों स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल दिलसाद डैमरोड में। यार दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं फ्रेंड, जो आपका यानी कि सैमसंग का डोज मोबाइल फ़ोन होता है उसमें यार दोस्तों हम जो है कि बार बार जो बीप की वॉल्यूम होती है वो दोस्तों जो है कि हमें सुनाई देती है। यार इस प्रॉब्लम को हम जो है कि किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं अपने कीपैड के मोबाइल फ़ोन में। यार दोस्तों मैं आपको जो है कि स्टेप बाय स्टेप हिंदी में बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप जो बीप की प्रॉब्लम है यार उसको आप किस तरीके से सॉल्व कर सकते हो। यार बिना देरी किए वीडियो करते हैं स्टार्ट, चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर एंड दोस्तों आपको जो है कि कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। तो देर किस भाई का मैसेज आ रहा था कि भाई जब भी हम कोई नंबर वगैरह लगाते हैं तो यहाँ से आप देख सकते हो कितनी जो है कि वॉइस होती है, यहाँ पर बीप की आवाज़ आती है। इस तरीके से दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर जो कीपैड्स हैं इनकी जो है कि वॉल्यूम्स आती हैं, बीप की वॉल्यूम आती है। यार दोस्तों इसको आप जो है कि किस तरीके से बंद कर सकते हो, किस तरीके से इसको डीएक्टिवेट कर सकते हो, तो यार दोस्तों इसके लिए कंप्लीट मैं आज की वीडियो में आपको जो है कि बताने वाला हूँ। तो यार दोस्तों बिना देरी के वीडियो करते हैं स्टार्ट, चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर एंड यहाँ से दोस्तों आपको जो है कि सिंपली मेन्यू पर आ जाना है। तो दोस्तों मेन्यू पर आने के बाद आपको सिंपली यहाँ सेटिंग्स के नाम से एक ऑप्शन मिल रहा है, तो सिंपली आपको जो है कि मोबाइल सेटिंग्स पर आ जाना है। मोबाइल सेटिंग्स पर आने के बाद फर्स्ट ऑप्शन है सिम कार्ड एंड मैनेजमेंट। यहाँ जो सेकंड ऑप्शन है वो दोस्तों प्रोफाइल्स। यहाँ दोस्तों डिस्प्ले के ऊपर बिल्कुल आपको जो है कि प्रोफाइल्स के नाम से एक ऑप्शन मिल जाएगा। तो दोस्तों ऑप्शंस पर यहाँ सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ है नॉर्मल। तो जो आपकी प्रोफाइल्स है वो दोस्तों जो है कि नॉर्मल पर क्लिक होगी। तो यहाँ सिंपली अब आपको जो है कि ऑप्शन पर क्लिक कर देना। ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको जो है कि यहाँ से इसको सेव नहीं करना है, यहाँ से इसको आपको जो है कि एडिट करना है, क्योंकि दोस्तों आपको जो है कि इसमें चेंजिंग वगैरह करनी है। तो यहाँ सिंपली सेलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको जो है कि सिंपली नीचे की ओर आ जाना है। इन सेटिंग्स को आपको जो है कि दोस्तों बिल्कुल भी छेड़ना नहीं है। तो यहाँ दोस्तों एक ऑप्शन मिल रहा है यहाँ कीपैड टोन, यानी कि दोस्तों आपकी जो कीपैड की टोन है वो दोस्तों यहाँ पर इस तरीके से क्लिक है। तो यहाँ है बीप, यहाँ है म्यूट। यदि दोस्तों आप अपनी जो यानी कि कीपैड की वो थी वॉल्यूम, यहाँ से आप देख सकते हो जो आपकी ये वॉल्यूम आ रही है, यदि दोस्तों आप इसको जो है कि बंद करना चाहते हैं या दोस्तों इसके लिए सिंपली आपको जो है कि सबसे पहले जो ये म्यूट है इस पर कर देना है। जैसे आप म्यूट पर क्लिक करोगे तो दोस्तों आपकी जो यानी कि बीप की प्रॉब्लम थी वो दोस्तों जो है कि कंप्लीट इरेज हो जाएगी। तो यहाँ से अब दोस्तों आप देख सकते हो, आप जो है कि कितना भी यहाँ पर जो है कि वर्क कर लो लेकिन दोस्तों आपको जो है कि बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आएगी। तो अब जैसे ही दोस्तों मैंने इसको जो है कि बीप पर क्लिक किया तो अब दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर आपको जो है कि कितनी यहाँ पर वॉल्यूम साउंड जो है कि आ रही है, जो बीप की प्रॉब्लम है वो आ रही है। यार दोस्तों आप इसको जो है कि यहाँ से इस तरीके से बंद कर सकते हो। तो यार दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करिए, कोई भी सवाल है कमेंट में जरूर बताएं। तो मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ।